ୱେଲକମ୍ ଟୁ ରିଅଲ ଷ୍ଟଡି ଫ୍ରେଣ୍ଡ। ଆଜି ଆମେ ପଢ଼ିବା ଅମ୍ଳ, କ୍ଷାରକ ଓ ଲବଣର ପାର୍ଟ ନମ୍ବର ଟୁ। ଦେଖ, ପାର୍ଟ ୱାନରେ ଆମେ ଡିସ୍କସନ୍ କରିଥିଲେ କି ଅମ୍ଳ କାହା କୁହାଯାଏ, କ୍ଷାର କାହା କୁହାଯାଏ, ଆଉ ଅମ୍ଳ କ୍ଷାର ଧାତୁ, ଧାତବ କାର୍ବୋନେଟ୍, ଧାତବ ବାଇକାର୍ବୋନେଟ୍ ଏମାନଙ୍କ ସହିତ କିପରି ପ୍ରତିକ୍ରିୟା କରିଥାନ୍ତି। ଏ ପାର୍ଟରେ ଆମେ ପଢ଼ିବା କି ଅମ୍ଳ ଜଳରେ ମିଶିଲେ କ'ଣ ହେବ, ଆହୁରି ଅନେକ ଗୁଡ଼ିଏ ଟପିକ୍ ବିଷୟରେ ପଢ଼ିବା। ଦେଖ, ପ୍ରଥମେ ମୁଁ ଲେଖିଛି ଜଳୀୟ ଦ୍ରବଣରେ ଅମ୍ଳ ଓ କ୍ଷାର। ଦେଖ, ମୁଁ ପାର୍ଟ ୱାନରେ ବି କହିଛି ଯଦି ଜଳରେ ଅମ୍ଳ ବା କ୍ଷାରକୁ ମିଶାଇବା ତାହେଲେ ସେ ଆମକୁ କ'ଣ ଦେବ, ସେ ଆମକୁ ଏଚ୍ ପ୍ଲସ୍ ଆୟନ୍ ଦେବ। ସେ ଆମକୁ କ'ଣ ଦେବ, ଏଚ୍ ପ୍ଲସ୍ ଆୟନ୍ ପ୍ରଦାନ କରିବ। କିଏ? ଅମ୍ଳ ଯଦି ଜଳରେ ମିଶିବ ତାହେଲେ ସେ ଆମକୁ ଏଚ୍ ପ୍ଲସ୍ ଆୟନ ପ୍ରଦାନ କରିଥାଏ, ଆଉ ଯଦି କ୍ଷାରକୁ ଜଳରେ ମିଶାଇବା ସେ ଆମକୁ କ'ଣ ଦେବ, ସେ ଆମକୁ ଓ ଏଚ୍ ମାଇନସ୍ ଆୟନ ପ୍ରଦାନ କରିବ। ଅମ୍ଳ ଦେବ ଏଚ୍ ପ୍ଲସ୍ ଆୟନ, ଆଉ କ୍ଷାର ଦେବ ଓ ଏଚ୍ ମାଇନସ୍ ଆୟନ, ବୁଝିଲା? ତାପରେ ଦେଖ, ଏହି ଏଚ୍ ପ୍ଲସ୍ ଆୟନକୁ ଆମେ କହୁ ହାଇଡ୍ରୋଜେନ୍ ଆୟନ। କାହିଁକି? ଦେଖ, ଏଚ୍ ହେଲା କ'ଣ, ଏଚ୍ ହେଲା ହାଇଡ୍ରୋଜେନ୍, ଉପରେ ଅଛି ପ୍ଲସ୍, ମାନେ ଗୋଟେ ଆୟନ ରୂପରେ ଅଛି, ସେଥିପାଇଁ ଏହାକୁ ଆମେ କହୁଛନ୍ତି ହାଇଡ୍ରୋଜେନ୍ ଆୟନ। ଆଉ ଯେଉଁ ସବୁ ଆୟନର ବା ଯେଉଁ ସବୁ ଧାତୁର ଅଧାତୁର କ'ଣ ଥିବ, ଯୁକ୍ତ ଚାର୍ଜ ଥିବ, ତାକୁ ଆମେ କହିବା କାଟାୟନ। କ'ଣ କହିବା? ତାକୁ ଆମେ କହିବା କାଟାୟନ। ୟାକୁ ମନେ ରଖ, ଏଚ୍ ପ୍ଲସ୍ ଉପରେ ପ୍ଲସ୍ ଚିହ୍ନ ଅଛି, ସେଥିପାଇଁ ଏହା ଗୋଟେ ଆମର କାଟାୟନ। ଆଉ ତଳକୁ ଦେଖ, ଓ ଏଚ୍ ମାଇନସ୍ ଉପରେ କ'ଣ ଅଛି, ମାଇନସ୍ ଚିହ୍ନ, ତାହେଲେ ଇଏ ହେଉଛି ଗୋଟିଏ ଆନାୟନ। ପ୍ଲସ୍କୁ ଆମେ କହିବା କାଟାୟନ, ଆଉ ମାଇନସ୍କୁ ଆମେ କହିବା ଆନାୟନ। ତାହେଲେ ଏଇ ଓ ଏଚ୍ ମାଇନସ୍ ଏହାର ନାଁ କ'ଣ, ହାଇଡ୍ରୋକ୍ସାଇଡ୍ ଆୟନ। ଯେପରି ତୁମେ ଶୁଣିଥିଲ ସୋଡ଼ିୟମ୍ ହାଇଡ୍ରୋକ୍ସାଇଡ୍, ତା'ଦେହରେ ଓ ଏଚ୍ ଲାଗିଥିଲା, କ୍ୟାଲସିୟମ୍ ହାଇଡ୍ରୋକ୍ସାଇଡ୍ ତା'ଦେହରେ ଓ ଏଚ୍ ଲାଗିଥିଲା, ଓ ଏଚ୍ ଯେଉଁଠି ଥିବ ସେ ହେଉଛି ହାଇଡ୍ରୋକ୍ସାଇଡ୍ ଆୟନ। ଯଦି ଏଚ୍ ପ୍ଲସ୍ ଆୟନ ଆଉ ଓ ଏଚ୍ ମାଇନସ୍ ଆୟନ ଏମାନେ ପରସ୍ପର ପ୍ରତିକ୍ରିୟା କରିଥାନ୍ତି ତେବେ ଏଚ୍ ଟୁ ଓ ସୃଷ୍ଟି ହୋଇଥାଏ ବା ଜଳ ସୃଷ୍ଟି ହୋଇଥାଏ। ଆଉ ତୁମକୁ ମୁଁ କହିଥିଲି ଯଦି ଅମ୍ଳଗୁଡ଼ିକ ଜଳରେ ମିଶିବେ ବା ଜଳରେ ଦ୍ରବଣୀୟ ହେବେ ତେବେ ଆମକୁ ଏଚ୍ ପ୍ଲସ୍ ଆୟନ୍ ଦେବେ। ମନେକର ତା'ର ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ କ'ଣ, ଗୋଟିଏ ହେଉଛି ଏଚ୍ ସି ଏଲ୍, ଏଚ୍ ସି ଏଲ୍ ଗୋଟିଏ ଅମ୍ଳ, ଏହା ଯଦି ଜଳରେ ମିଶିବ ବା ଦ୍ରବଣୀୟ ହେବ ତାହେଲେ କ'ଣ ଦେବ, ଦେଖ ଏଚ୍ ପ୍ଲସ୍ ଆୟନ୍ ଦେବ, ତା ସହିତ ସି ଏଲ୍ ମାଇନସ୍ ଆୟନ୍ ଦେବ। ଦେଖ, ଏଇ ଏଚ୍ ସି ଏଲ୍ ଆମକୁ କ'ଣ ଦେଲା, ଏଚ୍ ପ୍ଲସ୍ ଆୟନ୍ ଦେଲା, ସେଥିପାଇଁ ଏଇ ଏଚ୍ ସି ଏଲ୍ ହେଉଛି ଗୋଟିଏ ଅମ୍ଳ। ସେହିପରି ଏନ୍ ଏ ଓ ଏଚ୍ ଏହା ହେଉଛି ଗୋଟିଏ କ୍ଷାର। ଦେଖ, ଏ କ୍ଷାର ଯଦି ଜଳରେ ଦ୍ରବଣୀୟ ହେବ ତାହେଲେ ଆମକୁ କ'ଣ ଦେବ, ତାହେଲେ ଆମେ ଦେବ ଓ ଏଚ୍ ମାଇନସ୍ ଆୟନ୍ ଦେବ, ଆଉ ତା ସହିତ ଏନ୍ ଏ ପ୍ଲସ୍ ଆୟନ୍ ଦେବ। ଜାଣିପାରିଲ, ଓ ଏଚ୍ ମାଇନସ୍ ଆୟନ୍ ଯିଏ ଦେଇଥାଏ ସିଏ ହେଉଛି କ୍ଷାର, ଆଉ ଯିଏ ଏଚ୍ ପ୍ଲସ୍ ଆୟନ୍ ଦେଇଥାଏ ସିଏ ଆମେ ଜାଣିଥିଲେ ଯଦି ଗୋଟିଏ ଅମ୍ଳ ଜଳରେ ଦ୍ରବଣୀୟ ହୁଏ ତାହେଲେ ସେ ଆମକୁ ଏଚ୍ ପ୍ଲସ୍ ଆୟନ ପ୍ରଦାନ କରିଥାଏ। ଆଉ ଏ ଯେଉଁ ଏଚ୍ ପ୍ଲସ୍ ଆୟନ, ଦେଖ ଏଇଟା ମୁଁ ଲେଖିଛି, ଯେଉଁ ଏଚ୍ ପ୍ଲସ୍ ଆୟନ ଇଏ କ'ଣ କରିବ, ପୁନର୍ବାର ଏଚ୍ ଟୁ ଓ ବା ଜଳ ସହିତ ରାସାୟନିକ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା କରି କ'ଣ ତିଆରି କରିବ, ଏଚ୍ ଥ୍ରୀ ଓ ପ୍ଲସ୍ ଆୟନ। ଦେଖ, ଏଇଟା ବି ମଧ୍ୟ ଗୋଟେ କାଟାୟନ ବା ଗୋଟେ ଯୁକ୍ତ ଆୟନ, ଆଉ ଏହାର ନାଁ କ'ଣ, ହାଇଡ୍ରୋନିୟମ୍ ଆୟନ। ମନେ ରଖ, ସର୍ଟ କୋଶ୍ଚିନ୍ ପଡ଼ିପାରେ, ଏଚ୍ ପ୍ଲସ୍ ଆୟନ ଜଳ ସହ ମିଶି ହାଇଡ୍ରୋନିୟମ୍ ଆୟନ ସୃଷ୍ଟି କରିଥାଏ। ତାପରେ ଯଦି ଆମେ କ୍ଷାର କଥା ଦେଖିବା, ଦେଖ ପ୍ରତ୍ୟେକ କ୍ଷାର ଜଳରେ ଦ୍ରବଣୀୟ ନୁହନ୍ତି, ଯେଉଁ ଯେଉଁ କ୍ଷାର ଜଳରେ ଦ୍ରବଣୀୟ ବା ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଭାବରେ ଦ୍ରବଣୀୟ ତାକୁ ଆମେ ଗୋଟିଏ ଅଲଗା ନାଁ ଦେଇଛନ୍ତି, ଯାହାର ନାଁ ହେଉଛି ଆଲକାଲି ବା କ୍ଷାର। ଦେଖ, କ୍ଷାର କ କହିଲେ ପ୍ରତ୍ୟେକ କ୍ଷାରକ ଗୋଟିଏ ଗୋଟିଏ କ୍ଷାର ନୁହନ୍ତି, କ୍ଷାରକ କହିଲେ ଅଲଗା ଅଲଗା କ୍ଷାରକ ଅଛନ୍ତି। କ୍ଷାର ବା ଆଲକାଲି କହିଲେ ତାହା ଜଳରେ ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପରେ ଦ୍ରବଣୀୟ ହୋଇଥାଏ। ମୁଁ ଲେଖିଛି କ୍ଷାର ବା ଆଲକାଲି। ଦେଖ, ଇଏ କାହା କୁହାଯାଏ, ଯେଉଁ କ୍ଷାରକ ଗୁଡ଼ିକ ଜଳରେ ଦ୍ରବଣୀୟ ସେଗୁଡ଼ିକୁ ଆମେ କ୍ଷାର ବା ଆଲକାଲି କହିଥାଉ। ତାପରେ ଦେଖ, ତୁମେ ଜାଣିଛ କ୍ଷାର ଜଳରେ କ'ଣ ଦିଏ, ଓ ଏଚ୍ ମାଇନସ୍ ଆୟନ୍ ଦେଇଥାଏ, ଆଉ ଅମ୍ଳ ଜଳରେ କ'ଣ ଦିଏ, ଏଚ୍ ପ୍ଲସ୍ ଆୟନ୍ ଦେଇଥାଏ। ମନେ ପକାଅ, ପ୍ରଶମନୀକରଣ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା, ପ୍ରଶମନୀକରଣ ପ୍ରତିକ୍ରିୟାରେ କ'ଣ ହେଇଥିଲା, ଗୋଟିଏ ଅମ୍ଳ ଗୋଟିଏ କ୍ଷାରକ ସହିତ ରାସାୟନିକ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା କରିଥିଲା, କ'ଣ ତିଆରି ହେଇଥିଲା, ତିଆରି ହେଇଥିଲା ଲବଣ ଆଉ ଜଳ। ଦେଖ, ମୁଁ ଏହାକୁ ସିମ୍ବଲ ଅନୁସାରେ ଲେଖୁଛି, ଆୟନ ଅନୁସାରେ ଲେଖୁଛି। ଦେଖ, ଗୋଟିଏ ଅମ୍ଳ, ଅମ୍ଳ କ'ଣ ଥିବ, ଗୋଟିଏ ହାଇଡ୍ରୋଜେନ୍ ଥିବ,
जोटा एच प्लस आयन दूथ आ गोटे क्षार तादर थी ओएच बा हाइड्रोक्साइड जोटा ओएच माइनस आयन दूथ आउ जो ए बी लिखी तादर कौन सी धातु थे अधातु थे देख जदि एम प्रतिक्रिया हुए तो कौन हम जो धातु बा अधातु रही से दीज मिसी लवण तैयारी करेंगे आउ एटी एच आउ एटी ओएच ए दीज मिसी जल तैयारी करेंगे देख ये दीटा एच गोटे ओ मिसी कौन तैयारी कर जल तैयारी कर ताले प्रशमनीकरण प्रतिक्रिया को आमे आयन अनुसार यहीपर भाव में लिखि थांती तापर देख जो अम्ल आ क्षारक रहा ये जदि आम जल या बुड़ेबा ये प्रचुर परिमाण ताप सृष्टि करथांती अत्यधिक ताप एथरु सृष्टि होइताए ताले आम कौन करवा जदि आम अम्ल व क्षारक को जल में मिसाऊंटे यहाँ आम धीरे धीरे कर मिसाक पड़ो जदि एका थे अत्यधिक अम्ल मिसाई दि जाए ताले जो काच बोतल यह रखि मिसाऊ से सब एकदम ब्लास्ट करें फाटी जापे कारण कौन कारण हूँ अम्ल क्षारक जदि जल में द्रवीभूत हे तेबे ये अत्यधिक ताप सृष्टि करेंगे कारण ये अम्ल क्षारक जल द्रवणीय होगा गोटे ताप उत्पादी प्रतिक्रिया आउ से आम कौन करती लघुकरण कर देख ये लघुकरण कौन जल में अम्ल क्षारक मिसाइबा द्वारा एकक आयतन प्रति एच थ्री ओ प्लस बा एच प्लस आयन गुड़िकर गाढ़ता कमी जाए यही प्रक्रिया को लघुकरण कह जाए देख यार माने कौन है यार माने है जदि गोटे अम्ल अच्छे आउ से अम्लटी अधिक स्ट्रंग अच्छे ताले ता बहुत क्षतिकार होता है क्षार जदि अधिक स्ट्रंग अच्छी ताले या बहुत क्षतिकार होता है जदि ये अम्ल क्षार को आम लघुकरण कर रखा ताले ये आमपाई कम विपददायक होता है से आम कौन करूँ एने अम्ल आ क्षार आम जल मिसा दिखती जहाँफल ता जो कनसेट्रेसन अच्छी तार जो गाढ़ता अच्छे जो स्ट्रंगनेस अच्छी ता कमी जाए जोटा को आम कहूँ लघुकरण लघुकरण तो कौन है जदि आम जल में अम्ल क्षार को मिसा दिखती ताल अम्ल क्षारक गाढ़ता कमी जाए जहाँ आम बर्तमान आम जाना पीएच स्केल कौन देख प्रथम जान पीएच कौन इंग्लीश पीएच रो फुल फॉर्म होची पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन देख पीएच रो फुल फॉर्म होची पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन पोटेंशियल अर्थ केते परिमाण अच्छी माने हाइड्रोजन आयन केते परिमाण अच्छी ताहा जानी था कि पीएच स्केल बुझी पाइलो आउ जदि देखिबा पीएच केउठ आछि एच रो अर्थ तो होची हाइड्रोजन आउ पी केउठ आसला पी गोटे जर्मनी शब्द प्रोटेन्ज रु आसे यार अर्थ हूँ पावर बा ओडिया कहले क्षमता देख यार अर्थ कौन है पीएच अर्थ कौन है हाइड्रोजेन गाढ़ता केते हाइड्रोजेन क्षमता केते ताहा जो स्केल मापी थाए सेटा हूँ पीएच स्केल देख पीएच स्केल देखा यहीपरी गोटे स्केल पड़ थी आउ मझीरे तार थी नंबरिंग सात आउ फास्ट थी जीरो लास्ट थी चौदह यहाँ हूँ गोटे पीएच स्केल देख चिंता करो सात अर्थ हूँ न्यूट्रल न्यूट्रल अर्थ अम्ल नुहे कि क्षार नुहे से न्यूट्रल बा गोटे लवण मूल्य हूँ पीएच सात आउ जिते आम पछक पछक आसवा शून आड़ आसवा यार पीएच मूल्य कमी थाए यार अर्थ यार अम्लीय प्रकृति बढ़ी थाए देख सात रु कमी कमी आसिले अम्लीय प्रकृति बढ़ यार अर्थ शून होते तार अम्लीय प्रकृति सबुठ अधिक आउ जदि आम डाण साइड को जीवा सात रु आगु आगु जीवा ताले यार क्षारिय प्रकृति बढ़ी थाए अर्थ जदि चौदह होता है पीएच मूल्य ताले तार क्षारिय प्रकृति सबुठ अधिक आउ तुम बर्तमान जान पीएच स्केल कौन तुम कहली पीएच स्केल कौन जो स्केल द्रवण में क्यों स्थान द्रवण में हाइड्रोजेन गाढ़ता मापी थाए हाइड्रोजेन अर्थ उज्जान तार गाढ़ता जो स्केल मापी थाए ताको आम कह पीएच स्केल बुझी पाइलो जहाँ द्रवण में हाइड्रोजेन गाढ़ता को मापी थाए ताको आम कह पीएच स्केल देख पीएच स्केल जदि गोटे द्रवण पीएच शून सात मधे अच्छी ताल आम कह गोटे अम्ल
जदि गोटे द्रवण पीएच 7-14 मध्य अच्छी आम कह गोटे गोटे क्षार आदि द्रवण पीएच केवल 7 अच्छी खाली 7 अच्छी ताको आम कह गोटे प्रसिद्ध द्रवण बा गोटे न्यूट्रल द्रवण से कौन हो पाए निश्चित रूपे से गोटे लवण होता है। देख तुम्हें बर्तमान पीएच स्केल को देखी पार्थ बर्तमान यहाँ हूँ पीएच स्केल ए जो सब मूल्य दे तुम्हें भल भाव मन रख जेपरी 1.1 हूँ पाचक रसर पीएच 2.2 हूँ लेंबू रसर पीएच आउ 7.4 हूँ विशुद्ध जल बा रक्तर पीएच पीएच मूल्य 10 हूँ मिल्क ऑफ मैग्नीशिया बा MgOH रो होल 2 सेटा हूँ मिल्क ऑफ मैग्नीशिया बा मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड जहाँ पीएच हूँ 10 आउ जदि सोडियम हाइड्रोक्साइड कथा कहिबा जहाँ पीएच हूँ 14 तुम्हें जो सब मूल्य रही सब मूल्य को भल भाव मन रखिद कारण एथुरु सर्ट क्वेश्चन तुम्हें पाइज आउ हाँ तुम्हें मन रख पीएच स्केल रो उद्भावक होती पीएच स्केल को जे उद्भावन करा हूँ सोरेनसेन यहाँ भी तुम्हें मन रख। बर्तमान आम जाना पीएच रो गुरुत्व कौन दैनंदिन जीवन आमर पीएच कौन सब कम देख ये सब लिखी पीएच रो गुरुत्व ये जदि एग्जाम पड़ो 5 मार्क पड़ो तुम्हें ये जो 5 पॉइंट को भल भाव मन रख। देख प्रथम आम शरीर पीएच 7.0 रु 7.8 परिसर मध्य कार्य करता है माने आम शरीर 7.0 रु 7.8 मध्य कार्य करता है। जदि पीएच कम हुए कि पीएच अधिक हुए ताल आम शरीर ठीक ठाक कार्य करें ना आपर सेकेंड पॉइंट देख जीव और उद्भिद गुड़िक एक संकीर्ण पीएच परिसर में बची था यार अर्थ हो जीव रहा प्रत्येक जीवर किसी ना कि पीएच परिसर रही जेपरी आम शरीर पीएच हूँ 7.0 आ 7.8 मध्य कार्य करपरी अनेक जीव बा उद्भिद मानक गोटे गोटे निर्दिष्ट पीएच मूल्य रही आउ थर्ड पॉइंट को देख देख वर्षा जल पीएच 5.6 रु कम हेले बा कम हो गले अम्ल वर्षा कह जाए। देख पीएच अनुसार अम्ल वर्षा कौन जहाँ पीएच मूल्य 5.6 रु कम ताको हम कहिबा अम्ल वर्षा आउ ये जो अम्ल वर्षा हेबो जदि से जो जल जैक जलाशय मिसिबो बा अन्य जल थिबा पोखरी बा नदी रे मिसिबो सेमानकर बंचिबा कष्टकर होई पड़िबो ताले ये भी पीएच स्केल रो गुरुत्व जदि आमे जानिबा कि वर्षा जल पीएच 5.6 रु कम होउची ताले आमे कहिबा एहा होउची गोटे अम्ल वर्षा आउ तापर पॉइंट होउची माटीर पीएच उपरे निर्भर करी उद्भिद को आवश्यक पोषक जोगाय दिया जाए। देखो माटीर पीएच मूल्य रही आउ केउ माटीर केउ फसल हबो ताहा जानिया पई आमे पीएच मूल्य को टेस्ट करथांती आउ जदि पीएच मूल्य ठीक ठाक अच्छी बा कम बेसी अच्छी से ही अनुसार आम ताकू पोषक दबा बा खत सार इत्यादि उद्भिद को देथांती एहा होउची मध्य पीएच स्केल रो गुरुत्व। एवं लास्ट पॉइंट कौन जदि आम पार्टी रो पीएच 5.6 रु कम हो जाए तेबे आमर दंत क्षय होता है। भल भाव मन रख देख जदि 5.6 रु कम हुए ताको आम कह अम्ल वर्षा किंतु 5.5 रु कम हेले तेबे आमर दंत क्षय होता है। ताले ए 5 पॉइंट को तुम्हें भल भाव मन रख कारण यह एक सबल अम्ल कौन आ सबल क्षार कौन। देख आयन अनुसार आमे कहीपर के सबल अम्ल आउटा सबल क्षार बा दुर्बल अम्ल बा दुर्बल क्षार। देख आमे जानते जदि गोटे एसिड बा गोटे अम्ल जल रे द्रवणीय हेबो ताले से एच ए प्लस आयन प्रदान कर हाइड्रोजन आयन प्रदान करदि से अम्लटा अधिक परिमाण हाइड्रोजन आयन प्रदान करे ताको आम कह सबल अम्ल आउ जदि कम परिमाण एच प्लस आयन प्रदान करे ताको आम कह दुर्बल अम्ल। एठार मु नोट लिखी देख सबल अम्ल इंग्लीश रे कोन ताकू स्ट्रांग एसिड। देख जो अम्ल जलीय द्रवण रे अधिक परिमाण एच प्लस आयन हाइड्रोजन आयन प्रदान करथाय ताकू सबल अम्ल कह जाए। जदि एग्जांपल देखिबा एग्जांपल कौन गोटे हूँ हाइड्रोक्लोरिक एसिड आउ गोटे हूँ सल्फ्यूरिक एसिड मन रख। तापर देखिबा दुर्बल अम्ल ताकू इंग्लीश रे कोनती वीक एसिड जो अम्ल
जलीय द्रवण रे कम परिमाण एच प्लस आयन प्रदान करथाय ताको हम कहिबा दुर्बल अम्ल जानि पाइलो एटा होला सर्व अम्ल आउटा होला दुर्बल अम्ल आउ दुर्बल अम्ल रो एग्जांपल कोन गोटे होची एसिडिक एसिड CH3COOH एटा होची एसिडिक एसिड आउ गोटे होची फॉर्मिक एसिड तुमर सिंबल नाही तथा मडे सिंबल लिखि देछि HCOOH एटा होची फॉर्मिक एसिड ए दिटा होची दुर्बल अम्ल रो उदाहरण सेइ परि जदि सबल क्षार तुमे लिखिबो तुमे कोन लिखिबो देखो तुमे जानिचो क्षार माने जलीय द्रवण रे OH माइनस आयन प्रदान करथांती ताल तुम ए लिखिबो जेउ क्षार जलीय द्रवण रे अधिक परिमाण रो OH माइनस आयन प्रदान करथाय ताहाकू सबल क्षार कहा जाय ताल तुमे सबल क्षार को लिखि परिबो तार एग्जांपल कोन सोडियम हाइड्रोक्साइड मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड बा मिल्क ऑफ मैग्नीशिया ए सब हेउची सबल क्षार आउ दुर्बल क्षार का कहिबा सही बर तुम लिखिबो जेउ क्षार जलीय द्रवण रे कम परिमाण रो OH माइनस आयन प्रदान करथाय ताहाकू दुर्बल क्षार कहा जाय आउ तार एग्जांपल कोन एग्जांपल होची कैल्शियम हाइड्रोक्साइड एई परी ताले सबल अम्ल का कहजे सबल क्षार का कहजे ए सब को दैनंदिन जीवन रे अनेक गुडे पदार्थ व्यवहार करचंती आउ अनेक गुडे एसिड मध्य आमे व्यवहार करचंती आउ से सब को वर्तमान हम जानिबा देखो वर्तमान ए जो टेबल अछि ए टेबल को देखो ए टेबल ले कोन अछि एथिरे अनेक गुडे पदार्थ लेखा अछि आउ सेई जो पदार्थ रे कोन कोन एसिड अछि से सब लेखा अछि आउ ए सब तुम मन रख कारण ए सब एग्जाम रे शॉर्ट क्वेश्चन आसीबो देखो प्रथमे लेखा अछि विनेगर विनेगर अछि एसिडिक एसिड मन रख तापर अछि कमला कमला अछि साइट्रिक एसिड आउ लेंबू लेखाई सीधा रे सेथरे मध्य साइट्रिक एसिड अछि कमला आउ लेंबू रे समान एसिड अछि जोटा होची साइट्रिक एसिड बा साइट्रिक अम्ल ताप लेखाई छि तेंतुल तेंतुल अछि टाटारिक एसिड तुम या भी मन रख तापर अछि टोमाटो टोमाटो अछि ऑक्जालिक एसिड या भी मन रख आउ अछि दही दही रे अछि लैक्टिक एसिड या दो मन रख आउ लास्ट दीटा अछि गोटे होची पिंपुड़ी दंशन आमको पिंपुड़ कामुड़े सी आम शरीर में गोटे एसिड पूरी दे था जार ना होची फॉर्मिक एसिड बा बिछुआदी गछ जो लगि जाए से आम शरीर को फॉर्मिक एसिड आसी थाए ताले ए जो टेबुल टे अछि ए टेबुल को तुम्हें भल भाव मन रख बेले बेले पिला माने कौन हुए जिते आम जंगल जाती जिते आम बणबुदा को जाती से समय आम देह बिछुआती लगि जाए आउ आम अनेक जंत्रणा हुए आउ सेई समय जदि तुम डॉग प्लांट तुम चित्र देखि पार्थिव जदि तुम डॉग प्लांट गछ देखुछ आउ तार पत्र को पाउच ताले जेउ स्थान रे तुमर बिछुआ लागिछि से स्थान रे डॉग प्लांट रसक मारि देले ता हमकु उपशम मिल जाए ताले डॉग प्लांट गछ गुटी होउछि क्षारीय प्रकृतिर गछ आउ बिछुआ दि गछ हेउछि गुटी अम्लीय प्रकृतिर गछ तुमे दीटा गछ देखि पार्थिव गोटे होची बिछुआदी गछ आउ गोटे होची डॉग प्लांट गछ यही डॉग प्लांट गछ ये बिछुआदी गछर पाखापाखी अंचल उठी थाए से डॉग प्लांट गछ होची गोटे क्षारीय जातीय गछ।